आज मैं कह देती हूँ कि मेरी कविताओं को तुम महज कविताएं मत समझना, मेरी कविताओं को तुम महज कविताएं मत समझना। मैंने अपने सारे दर्दों को पन्नों पे लिख लिख कर दिल से मिटाया है। जितने भी खूबसूरत सी महिलाएं, लड़कियां, कुछ भी कह सकते हैं, स्त्रियां बैठी हैं यहाँ पर, उनके लिए है कि नाजुक है थोड़ी कोमल भी, नाजुक है थोड़ी कोमल भी, रंगीन और खूबसूरत सी उसकी अदा, टूटने पर भी मुरझाती नहीं है, बस यही बात है उसकी फूलों से जुदा। मेरा एक फ्रेंड है, बहुत अच्छा लिखता है, उसका मेरे पास एक दिन कॉल आया और उसने मुझे ये कहा कि यार मैं ना कुछ नया लिखना चाहता हूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा शुरू कैसे करूँ, तो मैं तुमसे कुछ आइडिया मांगना चाहती हूँ। मैंने कहा लिख किस पे रहा है? उसने कहा मैं ना बैठे बैठे कल एक मूवी देख रहा था तो मेरे मन में ख्याल आया कि महिलाओं के युद्ध क्यों नहीं होते, विश्व युद्ध होते हैं, है ना, छोटी छोटी लड़ाइयाँ होती हैं, युद्ध नहीं होते ना, वो उतरती नहीं है मैदान में, कहीं एटम बॉम्ब नहीं डालती हैं, ऐसा क्यों है? मैंने कहा यार तुम ना पुरुष हो, शायद इसलिए ये सवाल तुम्हारे मन में आया। हम डेली अपने वजूद के लिए जितने युद्ध करते हैं ना, हमारे मन में एक ख्याल भी नहीं आता कि महिलाओं के युद्ध क्यों नहीं है। तो उस पर मैंने लिखा था कि मैं हैरान नहीं हूँ, मैं हैरान नहीं हूँ कि जिसके पैदा होने पर ही बवाल था, जिसके कपड़ों पर सवाल है। मैं हैरान नहीं हूँ कि जिसके पैदा होने पर ही बवाल था, जिसके कपड़ों पर सवाल है, और जिसे खेलने के लिए भी बस गुड़िया ही मिलती है। क्या समझेगा ये ज़माना तकलीफ़ उसकी कि कैसे उसकी सारी ज़िंदगी केवल शादी शब्द के इर्द गिर्द करती है। पराया धन है, पराया धन है, क्या करेगी पढ़कर, घर का कामकाज सीख लो, यही काम आएगा आगे चलकर। और बेटा बिना मुस्कुराए नज़रें झुकाकर ज़रा धीरे धीरे चलो, लड़की को ज़्यादा मुस्कुराना शोभा नहीं देता। सब कह रहे थे कि कितना इज्जतदार बाप है, बारातियों को शिकायत का मौका नहीं देता। कौन सा बाप? वही जो कहता था कि बेटा ये शौक काम नहीं आएंगे, शायरी लिखना, मुस्कुराना, गाना पति के दिल तक का रास्ता होता है, उसका मनपसंद खाना। और कैसे किसी साथ पढ़ने वाले लड़के से तुम दोस्ती बढ़ा सकती हो, हाँ, लेकिन शादी करके अगले दिन अनजान आदमी के साथ तुम कहीं भी जा सकती हो। और शादी के बाद फिर माँ कहती है कि क्या करोगी नौकरी करके, है ना, बच्चा भी तो पालना होगा, क्या करोगी नौकरी कर कर, बच्चा भी तो पालना होगा, और सास ससुर की सेवा ही अब सबसे बड़ा धर्म है, इन्हें भी तो तुम्हें ही संभालना होगा। माँ बहन बेटी बनकर न जाने कितने सपोर्टिंग रोल निभाती है, और हर किरदार के साथ उसकी पहचान बदल जाती है। मैं फिर भी हैरान नहीं हूँ, थैंक यू, मैं फिर भी हैरान नहीं हूँ कि जिससे वजूद है सारी सृष्टि का, ये पूरी दुनिया मिलकर उसी स्त्री के वजूद पर सवाल उठाती है। थैंक यू सो मच। अच्छा, जब हम 22-23 साल के होते ना, हम में एक जुनून होता है दुनिया बदल देंगे। हम अपनी माँ को सिखाते हैं खुद से प्यार क्यों नहीं करती हो, है ना, तुमने अपनी पूरी जिंदगी हमारे पीछे, पापा के पीछे निकाल दी। जिस मोमेंट पे हम खुद माँ बनते हैं ना, हम अपनी माँ बन जाते हैं। वी स्टार्ट इमिटेटिंग आवर मदर्स, है ना। तो अगर माएँ बदल जाएंगी तो शायद बेटियां अपने आप बदल जाएंगी। तो मैंने उसके लिए लिखा था कि जो तुम दोगी उसे तोहफे में, वो अपने साथ ले जाएगी। तुम्हारी बेटी है, तुम्हारी गलतियां भी दोहराएगी, और तुम हर रोज चाहती हो कि बेटी की किस्मत बदल जाए। वो परछाई है तुम्हारी, तुमसे अलग वजूद कैसे पाएगी। अभी विमेंस डे का ज़्यादा हो जाएगा तो मैंने एक होली पर लिखा है, अभी होली आ रही है तो रंगों पर लिखा है कि रंग न होते तो तेरे होठों को गुलाबी कौन कहता। रंग न होते तो तेरे होठों को गुलाबी कौन कहता, और मेरी आंखें लाल देख मुझे शराबी कौन कहता। रंग न होते तो तेरे होठों को गुलाबी कौन कहता, और मेरी आंखें लाल देख मुझे शराबी कौन कहता कि जुल्फें बादल हैं, कौन लिखता कि घटाएं काजल हैं। इंद्रधनुष की खूबसूरती का जिक्र न होता, फूलों के खिलने और मुरझाने का फिक्र न होता, रंग न होते तो कौन श्रृंगार पर लिखता कविताएं। रंग न होते तो कौन श्रृंगार पर लिखता कविताएं, तेरी लाल चूड़ियों और हरी बिंदी को भी सब कहते सदाएं, और न माएँ सुनाती रंग बिरंगी परियों की कहानियाँ, न माएँ सुनाती रंग बिरंगी परियों की कहानियाँ, बागों में एक दूसरे का हाथ पकड़े बिना ही बीत जाती जवानियाँ। लाल प्रेम का और सफ़ेद दोस्ती का प्रतीक न होता, रंग दे बसंती और मोहे रंग दो लाल जैसा कोई गीत न होता। होली में महबूबा के गालों को छूने के बहाने न मिलते, रंग न होते तो होली में महबूबा के गालों को छूने के बहाने न मिलते, और दिवाली पर झालरों और रंगोली के रंग दहलीजों पर न खिलते। और महज प्रेम का भी है एक रंग, तो क्रोध और नफरत के भी भिन्न भिन्न होते हैं, रंग महज रंग नहीं एहसासों के प्रतिबिंब होते हैं।
और एक लास्ट है जिसका टाइटल है लोग, कि जरा सा ऊपर उठने को न जाने कितना गिर जाते हैं लोग। जरा सा ऊपर उठने को न जाने कितना गिर जाते हैं लोग, पर नजरों से गिरकर कोई कहाँ उठ पाया है ये अक्सर भूल जाते हैं लोग। और झूठे अंधेरों में छुपाते हैं किरदार अपने अपने, सुबह का सूरज उगते ही उजालों में गुम हो जाते हैं लोग। और हर रोज खोदते हैं गड्ढे दूसरों को गिराने के लिए, फिर अपने ही फैलाए दलदल में धंस जाते हैं लोग। और जो सपने, दिल, सब्र, आत्मविश्वास, जो सपने, दिल, सब्र, आत्मविश्वास सब कुछ टूट जाने पर भी औलाद का माथा चूमकर मुस्कुरा देती है, उस स्त्री को कमजोर बताते हैं लोग। और लास्ट लाइन है इसकी कि लोगों को जा जाकर बताते हैं कि बहुत बड़े शायर हैं हम। बहुत लोग मिलेंगे इंस्टाग्राम पे कि लोगों को जा जाकर बताते हैं कि बहुत बड़े शायर हैं हम, और चंद तालियां पाने को न जाने हमारी कितनी लाइनें दोहराते हैं। थैंक यू सो मच।